नमस्कार दोस्तों, अगर आप बलगम वाली खांसी से परेशान हैं और सांस लेने में दिक्कत हो रही है तो मैं आज आपके लिए लेके आया हूँ टॉक्स सिरप। यह सिर्फ एम्ब्रोक्सोल, गोवाफेंसिन, टार्बोटालिन और मेंथोल से बना है। एम्ब्रोक्सोल छाती में जमे बलगम को पतला करता है, गोवाफेंसिन बलगम को बाहर निकालने में मदद करता है और टार्बोटालिन सांस की नलियों को खोलकर सांस लेना आसान बनाता है। मेंथोल है जो गले की खराश व जलन को ठंडक देता है। यह सिर्फ कफ वाली खांसी, ब्रोंकाइटिस और छाती की जकड़न के लिए काफ़ी फायदेमंद है। दवा का सेवन करने से पहले एक बार डॉक्टर की सलाह जरूर कर लें। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।